ଖଣ୍ଡନ କରିକି ଉଦାହରଣ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଏକଥା କାଲି ଦେଖିଲେ। ଆଜି ଦେଖ ଯେ ନନୁ ଅର୍ଥ ପ୍ରକାଶନାର୍ଥତ୍ୱେ ସତି ଦୃଷ୍ଟଂ ପ୍ରୟୋଜନ ଲଭ୍ୟତେ ହଁ ଇତି ଯୁକ୍ତି ମାତ୍ରମ ଇଦମ୍ ଉଚ୍ୟତେ। ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଯେ ଯଜ୍ଞରେ ତୁମେ ମନ୍ତ୍ର ପ୍ରୟୋଗ କଲେ ତୁମକର ଅର୍ଥ ପ୍ରକାଶନ ହେଇଯିବ, ତୁମକୁ ଅର୍ଥ ମିଳିଯିବ, ଏଇଟା କେବଳ ତୁମର ଯୁକ୍ତି ମାତ୍ର, ଆର ସତ୍ୟତା କିଛି ନାହିଁ। ଏଇଟା ଶଙ୍କା ଶଙ୍କା କରୁଛନ୍ତି ପୂର୍ବ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ପକ୍ଷୀ ମାନେ, ଏଇ କଥା କାଳେ କିଏ ପଚାରିଦବ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ଶଙ୍କା କରିକି ତାର ସମାଧାନ କହିବେ। ନ ତୁ ଏତତ୍ ଏତତ୍ ଉପୋଦବଲକଂ କିଞ୍ଚିତ୍ ଶ୍ରୌତଂ ଲିଙ୍ଗଂ ପଶ୍ୟାମଃ ଇତି ଆଶଙ୍କ୍ୟ ଉତ୍ତରଂ ସୂତ୍ରୟତି। ହଁ, ନ ତୁ ଏତତ୍ ଉପୋଦବଲକଂ କିଞ୍ଚିତ୍, ଏ କଥାଟା ମାନେ ଏଇ ଯୋଉ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣ ଉପୋଦବଲକଂ କିଞ୍ଚିତ୍ ଶ୍ରୌତଂ ଲିଙ୍ଗଂ ପଶ୍ୟାମଃ, ଲିଙ୍ଗମ ନାମ ପ୍ରମାଣମ ଏଠି ଗୋଟେ ହେଲା, ଶ୍ରୌତଂ ଲିଙ୍ଗମ ଶ୍ରୌତ ପ୍ରମାଣମ କିଞ୍ଚିତ୍ ପଶ୍ୟାମଃ, ନ ତୁ ଏତତ୍ ଉପୋଦବଲକଂ, ଏହା ଗୋଟେ ମନକଳ୍ପିତ ବା ଅତିରଞ୍ଜିତ କଥା ନୁହେଁ ଯେ ଯଜ୍ଞର ପ୍ରୟୋଗ ପାଇଁ ଆମେ ଆମେ ଯଜ୍ଞର ପ୍ରୟୋଗ କଲେ ମନ୍ତ୍ରାର୍ଥ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୁଏ ଏଇ ଯୋଉ କଥା କୁହାଗଲା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଅତିରଞ୍ଜିତ କଥା ନୁହେଁ, ଏଇଟା ଯୁକ୍ତି ମାତ୍ର ବୋଲି ସେ ଯୋଉ କହୁଛନ୍ତି, କାଳେ କିଏ କହିବ, ଅତିରଞ୍ଜିତ କଥା ନୁହେଁ, ତା ପାଇଁ ଆମର ସୂତ୍ର ଅଛି, ପ୍ରମାଣ ଅଛି, ମନ୍ତ୍ର ମନ୍ତ୍ରରେ ପ୍ରମାଣ ଅଛି। ଦେଖ ମନ୍ତ୍ର ପ୍ରମାଣ ଅଛି, ମନ୍ତ୍ର ପ୍ରମାଣ ଦେବେ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମେ ତାର ଯୁକ୍ତି ସୂତ୍ରରେ ଉପସ୍ଥାପିତ କରିବେ, ତାପରେ ମନ୍ତ୍ର ପ୍ରମାଣ ଦେବେ। ସୂତ୍ର କଣ? ଲିଙ୍ଗୋପଦେଶ ତଦର୍ଥବତ୍, ହେଲା 12 ନମ୍ବର ଯୁକ୍ତି, ବହୁତ ବଡ ଥିଲେ ମନ୍ତ୍ରର ସାର୍ଥକତା ପାଇଁ ଯୁକ୍ତି ଲିଙ୍ଗୋପଦେଶ ତଦର୍ଥବତ୍, ଲିଙ୍ଗୋପଦେଶ ତଦର୍ଥବତ୍ ଉପତିଷ୍ଠେତ, ଏଇଟା ହଉଛି ପିଲେ ଏଇଟା ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟ। ଏଇ ଏଇ ସୂତ୍ରକୁ ବୁଝେଇବା ପାଇଁ ସେ କହୁଛନ୍ତି, ଆର ଅର୍ଥ କଣ? ଲିଙ୍ଗୋପଦେଶ ତଦର୍ଥବତ୍, ଅର୍ଥ ସମର୍ଥନରେ ପ୍ରମାଣ ରହିଛି, ଲିଙ୍ଗ ଉପଦେଶ ପ୍ରମାଣ ଉପଦେଶ ବର୍ତ୍ତତେ ଇତି ଅର୍ଥ। ପୁତ୍ର ପ୍ରମାଣ ବର୍ତ୍ତତେ, ବ୍ରାହ୍ମଣ ଗ୍ରନ୍ଥେଷୁ ପ୍ରମାଣ ବର୍ତ୍ତତେ, ମନ୍ତ୍ର ପ୍ରମାଣ ବର୍ତ୍ତତେ। ହଁ, ଆମେ ଦେଖିବା କେମିତି ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟରେ ପ୍ରମାଣ ଅଛି ଏବଂ ମନ୍ତ୍ର କେମିତି ପ୍ରମାଣ, ଯଜ୍ଞର ପ୍ରୟୋଗ ବେଳେ ଆମକୁ ଅର୍ଥ ପ୍ରକାଶ ହେଉଛି ବା ଯଜ୍ଞରେ ମନ୍ତ୍ରକୁ ପ୍ରୟୋଗ କଲେ ଆମେ ଅର୍ଥକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ରୂପରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ଜାଣୁଛେ। ତ ଆଗ୍ନେୟ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟମ୍ ଉପତିଷ୍ଠିତ ଇତି ଶ୍ରୂୟତେ। ଆଗ୍ନେୟମ୍ ଆଗ୍ନେୟ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ସନ୍ଧି କରି ଦିଆହେଇଛି, ଆଗ୍ନେୟ କହିଲେ ଅଗ୍ନି ସମ୍ବନ୍ଧୀ, ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ କହିଲେ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ନାମକ ଋତ୍ୱିକ, ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ନାମକ ଋତ୍ୱିକ କୋଉ ଗଣ୍ୟ? ବ୍ରହ୍ମଣୀୟ। ତ ଅଗ୍ନିଙ୍କ ସମ୍ବନ୍ଧୀ, ହଁ ଅଗ୍ନିଙ୍କ ସମ୍ବନ୍ଧୀ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟକୁ ଉପତିଷ୍ଠେତ, ଉପତିଷ୍ଠେତ ନାମ ସେଠି ସେ ଉପତିଷ୍ଠେତ ନାମ ଉପବିଶତି ଇତି ଅର୍ଥ ଇତି ଶ୍ରୂୟତେ। ତ ତସ୍ୟ ଅୟମ ଅର୍ଥ, ତାହେଲେ ଏଇ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟର ଅର୍ଥ ହଉଛି ଏ କଣ ନା, ଅଗ୍ନିର ଦେବତା ଯସ୍ୟାହ ରୁଚଃ ସାୟମ୍ ଅଗ୍ନେଇ, ଅଗ୍ନେଇ ରୁଚା କାହାକୁ କହିବ? ଏଠି ସନ୍ଧି ହେଇଛି ଅଗ୍ନେଇ ଏବଂ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ସନ୍ଧି ହେଇଛି, ସେଠାରୁ ଅଗ୍ନେୟା ହେଇଯାଇଛି, ଅଗ୍ନେଇ ଅଗ୍ନେଇ କହିଲେ ରୂପ ମନ୍ତ୍ର ପ୍ଲସ୍ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ, ଅଗ୍ନି ଅଗ୍ନିଧ୍ର ଅଗ୍ନିଧ୍ର ହେଲେ ସନ୍ଧି ହେଲା ଅଗ୍ନିୟା, ଏଟା ୟଣ ସନ୍ଧି ଇ ଅଛି ଆଉ ଅ ହେଲା, ତ ଅଗ୍ନିୟା ଅଗ୍ନି ଅଗ୍ନିଧ୍ର, ଅଗ୍ନିଧ୍ରମ ଅଛି ଦ୍ୱିତୀୟ ଏକ ବଚନରେ ଅଛି, ଏଟା ଧ୍ର ହେଇଯାଇଛି ସେଟା ଧ୍ର ହବ, ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟମ ସେଟା ହେଲା, ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟମ ଠିକ କରିକି ଲେଖିବ, ନହେଲେ ଭୁଲଟା ରହିଗଲା, ମୁଁ ଆଉ ଥରେ ଲେଖେ ନହେଲେ ଏଟା ଭୁଲଟା କାହିଁକି ରହିବ, ଅଗ୍ନେଇ ସେଟା ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଛି, ଇଏ ନାହିଁ ପ୍ରଥମା ନାହିଁ, ଅଗ୍ନିଧ୍ରମ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଯସ୍ୟାହ ରୁଚଃ, ଅଗ୍ନି ଦେବତା ଯସ୍ୟାହ ରୁଚଃ ସା ଅଗ୍ନେଇ, ଯେଉଁ ରୂପର ଦେବତା ଅଗ୍ନି ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଅଗ୍ନେଇ ମନ୍ତ୍ର, ଏବଂ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ସ୍ଥାନ ଉପତିଷ୍ଠିତ, ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ସ୍ଥାନ କ'ଣ? ଯଜ୍ଞ ମଣ୍ଡପରେ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ କହିଲେ ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟଙ୍କର ଉପବେଶନର ସ୍ଥାନ, ଉପବେଶନର ସ୍ଥାନ କୋଉଠି? ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟଙ୍କର ଉପବେଶନ ସ୍ଥାନ କୋଉଠି ହେଇଥାଏ ପିଲେ? ଅଗ୍ନିଧ୍ରିୟ ଆହ୍ୱନୀୟର ଦକ୍ଷିଣ ପଟେ ବୋଲି ଆମେ ପଢିଥିଲେ, କୋଉଠି ଦଶପୂର୍ଣ୍ଣ ମାସ ଜାଗ ପଢିଲା ବେଳେ ଥିଲା, ହଁ ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗରେ ବୋଲି ଜାଣିଥିଲେ। ଅତ୍ର ହି ଉପସ୍ଥାନ ଉପଦିଶତ୍ ବ୍ରାହ୍ମଣ
एही कथक उपदेश दे कि ब्राह्मणम अग्नेनय इति अनया उपतिष्ठित इति मंत्र प्रतीकं पठित्वा नोपदिशति। से कहते अग्नेनय एही स्तुति को पढ़िकी एठार उपदेश करा जाउनी हला अग्नेनय स्तुति मंत्र तो पढ़ा जीव अग्नि संबंधी किंतु से कहते अग्नेय मंत्र को ए कथा अग्नेनय ए मंत्र पढ़ा जाउनी किंतु कौन पढ़ा जाउछि अग्ने अग्निध्रियम उपतिष्ठति पढ़ा जाउछि उपदेश दि जाउछि एटा होछि उपदेश वाक्य तो ब्राह्मण रे कह है छि किंतु केमिति जानिबो कोटा अग्ने ना तुम्हें जो अग्नि आम मन कथा से कहते तो मंत्र पढ़ला बेले तुमको अर्थ ज्ञान होंगे यज्ञ प्रयोग कला बेले तो से कहते लिंगोपदेश तदर्थवत प्रमाण उपदेश दि जाऊँच प्रमाण उपदेश दि जाऊँच मंत्र उपदेश दि जाऊनि हेला ब्राह्मण तुमको से कहते ब्राह्मण से तुमको यदि मंत्र कहगला तो दिथर कहगला दिथर कहगले मंत्रा अनर्थक हम कि ना से कथा कह जाऊनि लिंगर उपदेश प्रमाणर उपदेश दि जाऊँच कहुच अग्नि मंत्र अग्निध्रिय उपस्थान उपतिष्ठान काल में पढ़व बोली कहुच्छे अग्निध्रिय जो उपवेशन करुच्ची उपवेशन कला बेले तुमको अग्नेय मंत्र अग्नि सम्बन्धी मंत्र पाठ करेंगे किए पढ़े होता पढ़े जेटे रूप मंत्र तेणु कौ मंत्र पढ़े ना अग्नि अग्निनय सुपथा राय अस्मान यही मंत्र पढ़े है तो इति अनया उपतिष्ठित इति मंत्र प्रतीक पठित्वा नोपदिशति हला मंत्र को प्रतीक भाव में खंडस्व नहीं कि उपदेश दौनी हला कौन उपदेश दौ किंतु अग्नेयित्व लिंगेन देख मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन टा अग्नेयित्व लिंगेन अग्नेयी कहिले अग्नि संबंधी लिंग कहिले प्रमाण द्वारा अग्नेयी शब्द टा यथेष्ट प्रमाण बुझेबा पई से मंत्र टा सेठी पढ़ा जीव बोली हला तो उपदेश बुझी पार छु पिले मंत्रटार खंडस मंत्र को खंडसह कहीं से कहना ये मंत्र यमती है ना मैंने यही शब्दाइनता कौन होता सूत्र यही सूत्रटा यह होता अग्निनय अग्निनय नय इति उपदेश तदर्थवत एमती का होता कि ना मंत्र उपदेश दि जाऊनि से मुको मंत्र को आम उच्चारण करके तुमको कहूनु जे मंत्रटा को आम उच्चारण करूँ तुम ओरिजिनाल मंत्र निरर्थक हो जबार शंका रमे मंत्र लक्षणतः उपदेश करुचु तेणु जहाँफल कि प्रमाणतः उपदेश करुचु जहाँफल तुम्हें बुझीपर जी प्रयोग कर बुझीपर जो सीट कौ मंत्र पाठ कर बुझीगला पिले ना बुझीपार ना बुझीपार न रे बुझीपार अर्चना निवेदिता निर्मल निवेदिता अच्छा अर्थ प्रकाशन पाइका तुम एक जाणी रख गोटे मंत्र को आगे धारण अध्ययन कर वेदपाठ पंचधा बोली तुमको ऋग्वेद प्रातिशाख्य पढ़ेला बेले मु कहिथिली धारण अध्ययन ग्रहण अध्ययन ब्रह्मयज्ञ जप अध्ययन एटा तीन प्रकार किंतु सामान्य भाव कहिले मंत्र को आगे तुम्हें स्मरण माने कौन गुरुमुख रु पढ़ स्मरण करज अभ्यास करापर मनन करापर उपदेश देव एमती है कि मंत्र पाठटा वेद पाठ पांच प्रकार वेद पाठस्तु पंचधा बोली गोटे श्लोक अच्छे से अच्छा से कहवा कथा तुम मंत्र ज्ञान संपूर्ण हम के तुम्हें ग्रहण कल ताको स्मरण कल तुम्हें ताको अभ्यास कल तुम्हें ता विषय मनन कल एवं प्रयोग करोटि प्रयोग कर यज्ञ प्रयोग कर तेबे जाकि मंत्रर पूर्ण अर्थ ज्ञान जनक हम बुझीगला मंत्र मंत्रर सार्थकता पढ़ुचे तेना मंत्रर पूर्ण अर्थ ज्ञान हम के यज्ञ प्रयोग करवा बेले मैंने नुह खाली यज्ञ प्रयोग कर पूर्वर समस्त प्रक्रिया करके अंतिम प्रक्रिया अंतिम सोपान हूँ यज्ञ प्रयोग करवा यज्ञ प्रयोग कले जाकि मंत्रर पूर्ण ज्ञान हम तेब से कहते शंका हूँ मंत्रर पूर्ण ज्ञान करने मंत्रर पूर्ण ज्ञान करनेका एटी कौन हम पूर्ण ज्ञान पाईका से कहते तुम्हें जो युक्ति करुच खाली युक्ति मात्र किसी सत्यता ना एमती काले हम काले किए शंका कर काले किए पचारिदेव काले किए खंडित कर बुझेबापाईका से सूत्र दे लिंगोपदेश तदर्थवत ना या से नुहे
प्रमाण लिंगम माने एटी प्रमाण उपदेश द्वारा मंत्रर वाक्य मंत्र वाक्य अर्थयुक्त बोली प्रतीत होई थाय मंत्रर जो कथा कह जाय छी तहा अर्थयुक्त माने मंत्रटा यज्ञ प्रयोग न कले भी मंत्रर सार्थकता अछि खाली यज्ञ रे प्रयोग ता माने यज्ञ रे प्रयोग कले ता माने खाली मंत्रर सार्थकता नहले कोन मंत्रर सार्थकता नाही तबे मंत्रर सार्थकता अछि किंतु आमे ताको जते बेले यज्ञ रे प्रयोग करबा को जाउ छी छते बेले आमे मंत्रर अंशतः कहि कि सूत्र प्रणयन करूने बा ब्राह्मण वाक्य प्रणयन करूने जे एही मंत्रटा पाठ करा जेबो बोली निर्दिष्ट करिके केमिति करूचे ना आमे प्रमाण द्वारा कौन प्रमाण द्वारा ना मंत्र को मंत्र पढ़ा जीव तापाई लक्षणतः प्रमाण करूचे माने गोटे लक्षण कहि दोचे अग्नेय कहि देला माने अग्नि संबंधी त जिए सेकि पढ़िबो मंत्र के पढ़िबो ये पढ़िबो होता पढ़िबे बा अग्निद्रे पढ़िबे जे भी पढ़ंतु से जानिछन्ति को मंत्रटा पढ़िबे कारण से स्वाध्याय समय रे सेटा को से अध्ययन करिछन्ति सूत्र साहित्य पढ़ला बेले सेटा से अध्ययन स्रोत सूत्र पढ़ला बेले से सेटा अध्ययन करि जानिछन्ति जे एही निर्दिष्ट जगह रे को मंत्र पाठ करा जीव एवं ब्राह्मण वाक्य मध्ये प्रमाण अछि एही कथा को सेटी कहउछन्ति। अच्छा एबे ए जे बुझिलो ए पर्यंत बुझिलो ना नै आज्ञा ठीक ता परे हां सेथि पई सेठी कहउछन्ति जे जे एठी से अग्नि अग्नेय उदाहरण आर एटा उदाहरण बोली भाव अग्नेय अग्निध्यं उपतिष्ठेत एटा गोटे ब्राह्मण वाक्य पिले त अग्नेई मंत्र को अग्नेई अग्निध्यं उपतिष्ठेत अग्नेई मंत्र पढ़ी कि अग्निध्यंकर जो बसीबा स्थान तार स्तुति करा जाउचि बुझियला त अग्नेई मंत्र पढ़ी कि अग्नेई रूप पढ़ी कि ना अग्नेई स्त्रीलिंग रूप में व्यवहार हेचि त अग्नेई रूप कौन बोली कह जाएनी अग्नि रूप को अग्नि रूप रूपटा पढ़ा जीव से कथा कह जाए ना है अग्नि से कहते अग्नि जो शब्द पढ़िले ता द्वारा कि बुझा पड़ू से पर स्टेप कहते अग्नि नय ये मंत्र पढ़ा जीव कह सूचना बुझेबार सूचना जे अग्नि नय सुपथा राय अस्मान विश्वानि देव वयुनानि विद्वान जुजुधस्वत जूराणम एनम भूईष्ठाम ते नम उक्ति विधेम एटा तुम्हें पढ़ीच ईशावास्य उपनिषद एठी शेष अच्छी शेष मंत्र सतर नंबर मंत्र रे अच्छे एटा तबे सी कहते जे अग्नि नय ए मंत्र पढ़िकी से तुमको सूत्र रे सूत्रित करा जाऊनी जे ए मंत्रटा तुम्हें पढ़िबो बोलिकिना इति अनया उपतिष्ठेत उपतिष्ठेत नाम ए मंत्र पढ़िकिना से तुम स्तुति करिबो ए कथा को से कहा जाऊ नाही किंतु अग्नेय लिंगेन उपदिशति अग्नेय शब्दटा होचे सेठी लिंग लिंग कहले लक्षण लिंग कहले प्रमाण अग्नेय शब्दटा प्रमाण जे आमे एही मंत्रटा अग्निग संबंधी सेठी पढ़ा जीव जी ते से विषय तद्वित बा जी ताको से विषय अध्ययन कर से जानी परिबो जदा आता आगो को जीवा जदा जस्याम रुचि अग्नि ही प्राधान्येन प्रतिपाद्यते तदा तस्याः रुचः अग्निर देवता भवति जो मंत्र रे अग्नि को प्रधान देवता भाव में स्तुति करा जाउछि से मंत्र होछि अग्नि अग्नि देवता सेठी तथा सती एई भली हुअन्ते अग्नेया इति देवता वाचि तद्धितांत निर्देश उपपद्यते एई भली क्षेत्र रे से मंत्र को आमे अग्नेय मंत्र बोली कहिबा अग्नेय मंत्र बोली कहिबा तस्मात् अयम् उपदेशः तन्मंत्र वाक्यम् अर्थवत् इति बोधयति त सेई उपदेश ही ए मंत्रटा को अर्थवत करी थाए ए जो उपदेशटा ए जो लाइन टा नै अग्नेय अग्निध्रं उपतिष्ठेत ए लाइन टा से मंत्रटा को अर्थपूर्ण करे अर्थपूर्ण करे माने कोठी प्रयोग हव से कथा को सूचना दोची आ प्रयोग रे मंत्रर पूर्ण ज्ञान बोली आमे जानिछे तेणु प्रयोग रे जेते पूर्ण ज्ञान आमे उपदेश को अपेक्षा करबा कोठी उपदेश कोठी से मंत्र को प्रयोग करबा सेथिपई ब्राह्मण वाक्य प्रमाण अतः विवक्षितार्थत्वात् अर्थ प्रत्ययनार्थं प्रयोग काले मंत्र उच्चारण तेणु विवक्षित मंत्र मान अर्थ विवक्षित कौन निर्दिष्ट विवक्षा अच्छी ये पढ़ा हे से पढ़ा जाइ पढ़ा जाइ पढ़ा जा सब विवक्षा यहाँ अर्थ आणवाईका मंत्रर अर्थ को आणवाईका यहाँ ही से मंत्र को अर्थ को स्पष्ट भाव में बुझापाई स्पष्ट भाव में अवबुद्ध हाँपी बुझापाई से प्रयोग काल मंत्र उच्चारण करी तस्मिन् एव विवक्ष एवे बुझिला पिले बुझिला आज्ञा हेला तापरे आगु बुझिबा तस्मिन् एव विवक्षित अर्थत्वे लिंगांतरम सूत्रयति एई मंत्र रे जो विवक्षित अर्थ माने मोर विवक्षित अर्थ धर मु गोटे वाक्य कहबी काली धर तुम तुमको कहली पिला माने तुमरो व्हाट्सएप नंबर ईमेल आईडी अल्टरनेट फोन नंबर दियो हां
ये जो विवक्षित अर्थ सेटा मोर विवक्षा थिला सेटा मोर कहिबार आवश्यक विवक्षा माने वक्तुम इच्छा सेटा मो कहिली कारण आवश्यकता सेटा तो आवश्यकता टा को केते जना सांगे सांग रिप्लाई कलो केते जना लेटर कलो ए जो कथाटा हला सेटा जे मो लौकिक एमती व्यवहारिक व्यवहार रे मो कहिले तुमे कथाटा को एठे बुझी परबो सेथिमे मो कहूची तो ए जो कथाटा कहिली सेमिति भाव रे गोटे अग्नेय सुपथा रायस माने मंत्रर अर्थ अछि अंतरर अर्थ अछि जे किंतु तुम्हें ताको कोठे प्रयोग करिवो जो अग्निद्रियंकर उपवेशन स्थान जोठी अछि ताको स्तुति कला बेले से स्थान को स्तुति करिवा को जाई किना ए मंत्र को पाठ करा जाउछि अग्नि हमको सुपथरे सुपथ सोवन मार्ग रे धन अर्जन करिवा पई हमको नै जानतु मार्ग देखान्तु ई होछि से मंत्रर विवक्षित अर्थ तबे सेठी अग्निद्रिय अग्निद्रिय ता माने अग्निद्रिय निश्चित भाव रे सोवन मार्ग रे गतिशील करछन्ति बा अग्निद्रियंकर जो आचरण ता निश्चित भाव रे सोवन मार्ग युक्त ए प्रकार बुझा पड़ो तो ये जो पूर्ण ज्ञान हम प्रयोगात्मक ज्ञान मंत्र प्रयोग पक्ष अच्छी आम प्रयोग पक्ष को न जाने जमी थीओरी अच्छी प्राक्टिकाल अच्छी जमी कथा जमी वेदर प्राक्टिकाल तो यज्ञ ना तेणु थीओरी आम पढ़ुचे कि तार प्राक्टिकाल हूँ यज्ञ जिते प्राक्टिकाल करे आम थीओरीटा आम पूर्ण ज्ञान नुहे यही कथा ही ये सूत्र में कहुई नेक्स्ट तापरक आस तस्मिन्नेषः विवक्षितार्थत्वे लिंगांतरं सूत्रयति लिंगांतरं सूत्रयति कहिवार अर्थ त प्रमाणांतरं सूत्रयति इति अर्थः ऊहः ऊह शब्दर अर्थ तुम्हें माने जानिछ ऊह माने तुमको मन धर ऊह अमर नै व्याकरणर प्रयोजन रे नै रक्षा ऊह आगम लघु असंदेहाः प्रयोजनम वेद व्याकरणर कोन प्रयोजन व्याकरण प्रयोजन है रक्षा वेदर रक्षा से वेदपाई ही कहुई पांचटा जाक व्याकरण लक्षण वेदपाई ही कहुई ऊह रक्षा कह रक्षा वेद मंत्र मंत्रार्थ रक्षा ऊह ऊह मैने धर गोटे मंत्र मुझे कहि उदाहरण भी देखते बहुत सुंदर भाव में उदाहरण अच्छा आम तुम से पढ़ले आम जाना जे धर गोटे मंत्र अच्छी मुझे कहे अग्नय स्वाहा धर एम सामान्य भाव में मुझे अग्नय स्वाहा हला अग्नि शब्द पुंगलिंग एकवचन अग्नय अग्नि निमित्त मुझे आहुति प्रदान करुचे आम अग्नय स्वाह बोली कहले यहाँ थर आम गोटे प्रयोग ऊह आम से अग्नि जमी आहुति प्रदान कर धर कौटी ब्राह्मण वाक्य कि कौटी गोटे वाक्य कहुई तापर कि अगर देवता मानक निर्देश अच्छी से भी आहुति प्रदान होकर मंत्र प्रयोग कराएना ताहले तुमको कौन करने को पड़ो से जो अर्थटा तुम्हें बुझे ना ये भी अग्नय स्वाहा कहगला धर इंद्र अच्छा इंद्राय स्वाहा इंद्राय स्वाहा से कहुनि तेना तुम्हें कौन कर इंद्र आहुति दे कि अग्नय स्वाहा तो कहानी ना तुम्हें कौन बुझ अग्न इंद्राय स्वाहा बोली कर इंद्र जमी पुंगलिंग प्रथम अविभक्ति एक वचन सरी चतुर्थी एक सरी चतुर्थी एक वचन से भाई इंद्राय कह कि जगार जब बहुवचन आसला मरुत गुण को आहुति देल तेल कौन हम पिले मरुद गुण को आहुति देला बेले कौन बोली कह अरे मरुद गुण को आहुति देले कौन बोली उच्चारण कर चतुर्थी बहुवचन हम कौन हम मरुद शब्द गण शब्द बहुवचन लगे मरुद्भ्यलंत हवनी मरुद्भ्य स्वाहा है जो मरुद्भ्य कल ये ज्ञान तुम्हें कौटू आ एटा एटा को ऊह ज्ञान बोली कह जाए ए ज्ञान एटा ऊह माने गोटे जिनस लुकायित अच्छे तुम्हें उद्घाटन करुच से ऊह बोली कह जाए जो व्याकरण विशेष करी व्याकरण लिंग विभक्ति ज्ञान हाला सेटा को ऊह बोली कह तो वैदिक प्रयोग रे यज्ञ प्रयोग रे तुमको ऊह ज्ञान रखिबा निहाती आवश्यक जहाँ फल कि तुम वेद मंत्रर अर्थ को सुरक्षित रखी पार आदि स्त्रीलिंग में जे देवी मो अदिति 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 आहुति देव कौन बोली कह स्त्रीलिंग आसला सब पुलिंग चलती एक वचन गला एक वचन बदल में बहुवचन आसला अदिति को आहुति देव ताले कौन कह अदिति आहुति दे कौन कह अरे अदिति शब्द कौ शब्द भाया शीघ्र कह आम सार अदिति शब्द कौ शब्द भाया तुमको हर्षिकार स्त्रीलिंग शब्द किसी मन पड़ोनी अरे हर्षी कारांत स्त्रीलिंग शब्द किसी ना तुम निवेदिता अदिति शब्द ना सखी शब्द पुंगलिंग
सखी शब्द तो मैं भूल कहूँ सखी हर्षई काठ से पुलिंग जो क्लीबलिंग नुहे ए सरी स्त्रीलिंग नुहे दीर्घिकार हेले नदी शब्द भाया हो जाए दीर्घिकार सखी भी अच्छी क्योंकि नदी शब्द भाया सखी शब्द आउ किसी शब्द तुमको मिलूनि गति मुक्ति कांति गति प्रकृति एगुड़ा सब कौन कहीं बस एमतीका किसी मन पकाउन अदिति शब्द तुम्हार मती शब्द भाया तो मती शब्द मत ए ही था ना तेना से अदित ए हम अदित ए स्वाहा ये ज्ञान ना तुम मंत्र अर्थ सिद्ध नुहे ये कथा से कहते उह तेना सूत्र नेक्स्ट सूत्र हूँ 13 नंबर तुम उह नंबर व्याकरण जमा किसी सामान्य व्याकरण एगुड़ा गंभीर मत तो भी जाना ना बहुत गंभीर व्याकरण सब सामान्य सामान्य कथा एगुड़ा को तुम भूल कले के हम पहले मुझे बुझी पार्टी प्रम्प्ट हो न प्रकृत आमनात मंत्र प्रकृत आमरात प्रकृति जाग प्रकृत शब्द अर्थ ये प्रकृति जाग प्रकृति जगार पठित मंत्र आमरात विकृत आपको विकृत कल अग्नय स्वाहा अच्छे तुम्हें तो विकृत करके पढ़व जिते बड़े प्रसंग आसो अन्य देवता ना आसब कि एक वचन जगार बहुवचन आसब पुंगलिंग जगार स्त्रीलिंग आसब जो तुम विकृत करके पढ़ताको हिंटी ऊह ज्ञान बोली कहुई विकृत समवेत अर्थत्वाय तदुचित पदातर से प्रक्षेपेण पाठ ऊह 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 नाम किम क्वश्चि ऊह नाम ऊह नाम किम तीन मारिक प्रश्न पकेबे ऊह नाम किम ऊह माने कौन तीन मारिक प्रश्न हेलो देखिबो ऊह माने कौन तो से कहते प्रकृति जगरे प्रकृत जग है प्रकृति जगरे प्रकृति जगे लिखिक रख प्रकृति जगे पठित मंत्रस्य पठित प्रकृति जागे पठितस्य मंत्रस्य पठितस्य मंत्रस्य विकृति अर्थसंगतये सॉरी अर्थसंगतये अर्थसंगतये विकृति जागे जदा विभक्ति वचनादिकम लिंग विभक्ति वचनादिकम लिंग विभक्ति वचनादिकम वचनादिकम परिवर्तनेन सह पठ्यते परिवर्तनेन सह पठ्यते सह ऊहः उदाहरण दिया जाए देख उदाहरण तुम्हें लिख तथा अन्वयन माता मन्यताम अनुपितानु भ्राता तैतरीय ब्राह्मण वाक्य इटि प्रकृति जगार पशु जगार प्रकृति पशु जग पशु जग पढ़ा अच्छी से पशु जगार पाठ करवा प्राकृत पशु विषय मंत्रपाठ इति प्राकृत मंत्रपाठ तस्य च मंत्रस्य विकृत ए मंत्रर विकृति पशुद्वये सति दीटा गोटे पशु यदि अच्छी से पशु जगार मैंने जग द्रव्य भाव ताहले तुम्हें ताको एमती पढ़ुच मैंने पशु को जिते कौन मंत्रित अभिमंत्रित कर दनु एनम माता मन्यताम यहाँ माता बोली जान यहाँ पिता बोली जान है पशु को कौन एनम भ्राता भ्राता बोली जान एक से गोटे पशु अच्छे बोले एक प्रकार पढ़ा गला आदि जो जो पशु जगार जथा अग्निशोमीय पशु जग अग्निशोमीय पशु जगार दुईटा पशुर आवश्यकता अच्छी अश्विनी देवता से जाए सोम जगार अंग जग भाग सोम जग अनुष्ठान पूर्व एक जथा विकृत पशु द्वय सती दीटा पशु थे कौन पढ़व तो अन्वयनौ एनौ हब एनम जगार एनौ हब द्वितीय वचन माता मन्यताम किंतु माता का परिवर्तन होनी हाँ ये दुटा जग को माता बोली किंतु तुम्हें सेमती पढ़ पूरा वाक्यटा से कही ना इति उह उदाहरण भाव में यहाँ को दब पिले तो
पशुजागे पठित प्रकृति पशुजागस्य प्रकृतिजागे पठित मंत्रः एवं भवति। पुनः यदा पशुद्वयं भवति जागे तदा मंत्रः एवं पठि पठिष्यते करिकि न लिखिव। तो तहले कण पढ़वा एनौ माता मन्यताम एनौ पिता अनु एनौ अनु भ्राता इति एभलिया पढ़िव। एनम जगह एनौ पढ़िव तो ए जो विभक्तिर कथा पढ़िल एटा को उह बोली कहा हला बुझी पारल ओह कह को कहती अरे ओह ओह कह को कहती निर्मल खड़ गला देखा जाउनी ओह कह को कहती बुझी पारल हाँ। इतिश्री मोनालिसा प्रियंका वर्षा बुझिलो ओह कह को कहती हाँ आगो को चलो। तस्य च मन्त्रस्य विकृतौ पशुद्वये सते अन्वेनौ माता मन्यताम इति उहः। पशु बहुत्वे अबहुवचन हेले कण हब बहुवचन एकाधिक पशु यथा अश्वमेध यज्ञ राजस्व यज्ञ बहुत पशु थांति सेठी सेठी कण पढ़िब अन्वे अन्वेनान एनान हब। द्वितीय विभक्तिर द्वितीय विभक्ति सेठी एकवचन हब दी थिले द्विवचन हब बहुत थिले बहुवचन हब एनम एनौ एनान हेथाय रूप तनो ए रूप सब पिला मन रखिया को पड़िबो हला। तो अन्वेनान माता मन्यताम इति उहः कर्तव्यः ए प्रकार उह करिबा को पड़िब। हां एतन्न मंत्र व्याख्यान रूपम ब्राह्मणम एवं अमनायते हला। मंत्र व्याख्यान को करकि ब्राह्मण रे एभले वाक्य कह जाय छि न माता वर्धते न पिता इति तदिदं चिंतनि तत्र इदं चिंतनीयम। किंतु ब्राह्मण वाक्य रे जो न माता वर्धते न पिता इति ए जो कथडा कह गला जे जी न माता वर्धते न पिता इति माने एई वाक्यटा किंतु शरीर वृद्धि को निषेध करा जाय छि। माता पिताकर शरीर वृद्धि को निषेध करा जाय छि कि मात्र शरीर वृद्धि निषिद्धते अहोसिते शब्द वृद्धि रीति सेठी कहउचंती एटी शरीर वृद्धि को निषेध करा जाय छि ना शब्द वृद्धि को निषेध करा जाय छि एटा गोटे गुरुत्वपूर्ण कथा काहे कि ना एठी से कहउचंती हाँ। तो कहें कि एक वचन अंतस्य देख न माता वर्धते देख एटा ब्राह्मण वाक्य न माता वर्धते ने पिता माँ माँकर माता शरीर वृद्धि होनी कि पिता शरीर वृद्धि होनी एक्चुअली ए अर्थ ये अभिप्रेत ना ये जो आम जमी पशु सब जगह देख पशु जगह जमी मान यहाँ अभिप्रेत ना शब्द वृद्धि करेनि बोली निषेध कराई ये देख मन रख बहुत गुरुत्वपूर्ण कथा ये जे आमर यही अर्थ ये अभिप्रेत ब्राह्मण वाक्य ना आमर एठे अभिप्रेत अर्थ जमी पशु जगह तुम्हें कहल एनम एनौ एनान सेमती माता मातर मा कण मातृन कर ना पिता पितर पितृन कर यही कथाटा को निषेध करने को मना कराई प्रकृत कथा हूँ शब्द वृद्धि को निषेध कराई कारण तुम्हें माता तो जड़े पिता तो जड़े माता पिता कौन दुई जन तीन जन सब हूँ पिले तेनाली जो निषेध कराई न माता वर्धते न पिता वर्धते एमती जदि कौटी मानने माता पिता तुमको मंत्र पाठ करने को अच्छी तो सेठी प्रकार उह प्रयोग करा बुझीपाल पिले बुझीला माता जड़े पिता जड़े माता पिता उह करके अन्त्र बुझार आवश्यकता ही ना बुझीला हाँ। एक वचनांतस्य मातृ शब्दस्य मातरौ इति द्विवचनांतत्वेन वा मात्र हि बहुवचनत्वेन वा प्रयोग शब्द वृद्धि कहले या जे एक वचनांत मातृ शब्द रे एक वचन रे माता माता बोली कहला द्विवचन आ बहुवचन रे तत्र न तावत् शरीर वृद्धि निषेधुम शक्यते आ माता पिता शरीर वृद्धि हबनी एक कथा कर असंभव शरीर वृद्धि प्रति मनुष्य अच्छे मृत्यु पर्यंत से कथा मना करा जाए बाल्य कौमार यौवनादि वय अनुसारेण तद वृद्धि प्रत्यक्षत्वात् समस्त बाल्य कौमार यौवन वार्धक्य एवं जरा पर्यंत वार्धक्य अर्थात जरा मृत्यु पर्यंत समस्त किंचित किंचित अभिवृद्धि होता से कथा को तुम्हें मना करिबा को कारण एटा गोटे प्राकृतिक उपाय तेना प्राकृतिक प्रक्रिया से तुम्हें मना किसी से कथा मना कराए किंतु ये यज्ञ प्रयोग कथा पड़ी मंत्र प्रयोग कथा पड़ी जो मंत्र प्रयोग में तुम्हें माता पिता शब्द रि शब्द कहले माता पिता शब्द निषेध कराए शब्द वृद्धि निषेध कर शब्द वृद्धि निषेध मान एक वचन को बहु द्विवचन बहुवचन करता पिता शब्द एक कथा को प्रयोग करना अतः शब्द वृद्धि निषेध एवं परिशिष्य तेणु जेहेतु शरीर वृद्धि अनिवार्य तेणु अवशेष रहा शब्द वृद्धि तेनाली शब्द वृद्धि निषेध होती पिले मातृशब्द पितृशब्द यो
विशेषाकारेण वृद्धि निषेधा इतरस्य एनम इति शब्दस्य अर्थानुसारेण वृद्धि सूचिता भवति। तो माता पिता शब्दर यदि तुम्हें वृद्धि निषेध हला ताहले एडी आगो को अच्छे ना पिले ए जो अथ एनो माता मन कहिबार अर्थ माता मन्यतां पिता मन्यतां ए जो कहा है नि भ्राता मन्यतां हाँ भाई डा शब्द टा को पढ़ी पारा जदि भाई एकाधिक अच्छा भाई शब्द बढ़ कि माता पिता केमती बढ़े है बुझेला जो मंत्र प्रयोग से मंत्र परिप्रेक्षी एक कथा कहुई तुम्हें एनम शब्द टा खाली बढ़ सीना माता पिता शब्द टा बढ़ बुझेला जदि एनम माता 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 जहाँ अच्छी अनु एनम माता मन्यताम तेणु एनु एनम मातर मन्यताम हबनी है एनु माता मन्यताम सरी तापरे तो पिता मन्यता जब दि वचन है एनो माता मन्यता ही रोज माता मन्यता रोज माता मा करो मन्यता होनी यद्यपि से एनो हूँ देख एक दीटा शब्द एनो यद्यपि हूँ तथापि माता शब्द टा माता है कि रोज मा करो हो ना कहना दिज माँ कारण था बुझिपार बुझल पिले हाँ सेथिपाई एही शब्द एठी एही ओहटा टिके देख बहुत गुरुत्वपूर्ण कथा सुंदर भाव कहा है जे मातृ शब्द पितृ शब्द यो विशेष कारण माता पितांकर विशेष स्थान अच्छी से तुम्हें एकवचन ही प्रयोग हम ये जो जिते भी तुम मंत्र पशु दीटा है तुम्हें कहीदेल द्विवचन एनो कहीदेल किंतु सेठी जो पशुटा को माँ बोली जान से एकवचन हम दीटा पशु बोले दीटा माँ बोली तुम मातृ शब्द टाक द्विवचन करदेव से कथा को निषेध कर कहार तात्पर्य शब्द वृद्धि निषेध वर्तते मातृपितृ शब्द यो वृद्धि ही निषेध वर्तते है यहाँ को मन रख तापरे से कहते तत्र जदर्थो न विवक्षेत तदा पशु पशुद्वित्वे तो एठी से कहते जे जदर्थो न विवक्षेत तदा पशु द्वित्वे द्विवचन पशु बहुते बहुवचन च कथम हुए तो यदि तुम्हें एक कथा कह जदि अर्थ विवक्षित होने तेल पशुटा को द्विवचन एवं बहुवचन बोली कहीं करुच तस्मात् विवक्षितार्थः मंत्रः तत्र जदि अर्थ न विवक्षेत अर्थ जदि विवक्षित ही न था हाँ नहीं अर्थ जदि विवक्षित ही न था अर्थ विवक्षित अटे कहार तात्पर्य अर्थ विवक्षित अटे प्रश्न सूचक करके छाड़ देते मान हाँ ये कथा ठीक ना ये प्रकार प्रश्न किसी वास्तवता ना प्रश्न शैली से समाधान को छाड़ देते जब तत्र जदर्थ न विवक्षेत जदि अर्थ न विवक्षेत से अर्थटा विवक्षित ही न था पशु जगह तदा पशु द्वितीय द्विवचन पशु द्विवचन माने दीटा पशु हेले द्विवचन करा जाउची बहु पशु बहुत बहुवचन एवं बहुत पशु हेले बहुवचन करा जाउची ए कथा कथम हुए तो कहीं एटा ऊह करा जाउची ए प्रकार परिवर्तित पर पाठ कहीं करा जाउची तस्मात् विवक्षिताः अर्थाः मन्त्राः सॉरी विवक्षितार्थाः मन्त्राः तेणु मंत्र माने विवक्षित अर्थयुक्त अटन्ति बुझेला तस्मिन्नेव अर्थे लिंगान्तरं बुझिपारिल पिले अरे मंत्र माने विवक्षित अर्थयुक्त अटंते विवक्षित अर्थयुक्त जदि नहि थांता माने मंत्र रे जे निर्दिष्ट अर्थ न थांता तले पशु जाकर गोटे पशु हेले जो मंत्र पढ़िले दीपटा पशु हेले सेही मंत्र सेमती पढ़ि दियंते तीनटा पशु हेले भी सेही मंत्र पढ़ि दियंते सेमती प्रकार परिवर्तन करंते नि ना तार तो अर्थ किछ नै जेंती पढ़िले कोन अछि किंतु अर्थ अछि बोली आम एकवचन को एकवचन जगह पढ़ुचे बहुवचन को बहुवचन करुचे एवं द्विवचन को द्विवचन करुचे किंतु सेठी जदि माता पिता शब्द को करि परबा नाही किंतु माता पितांकर एकत्व ही एकत्व निर्दिष्ट अटे से कथा को तुम्हें एकांत एकाधिक करि परबनी तो तस्मिन्नेव अर्थे लिंगांतरम सूत्रयति एही कथा रे अन्य एक सूत्र को लिंगांतरम प्रमाणांतरम सूत्रयति कौन प्रमाण लास्ट प्रमाण अंतिम विधि शब्दात् च इति 14 नंबर प्रमाण विधि शब्दात् च विधि शब्दात् च विधि शब्दात् च आर सूत्र नंबर होते 53 नंबर सूत्र जैमिनी कर न्याय सूत्र र विधि शब्दाच हले विधि शब्दाच इति मंत्र व्याख्यान रूप विधि शब्दाच शब्द अर्थ कौन है
विधि शब्दर विधि रे जो शब्द प्रयोग हो जाए से भी जानूचे मंत्र माने सार्थक बोली मंत्र निरर्थक आम यज्ञ प्रयोग विधि वाक्य प्रयोग कर यज्ञ करुचे केमतिका तेणु ये कहगला मंत्र व्याख्यान रूप विधि माने कौन मंत्र को व्याख्या करुची ना ये मंत्र प्रयोग ये हम एमती हम सेमती हम ये कथा किए कह ब्राह्मण वाक्य कहे तेणु ब्राह्मण वाक्य अनुसार आम कर्म आचरण करुचे मंत्र पढ़ुचे आ मंत्रटा निरर्थक केमती हम है ना तेणु मंत्र व्याख्यान रूप ब्राह्मणगत शब्द विधि शब्द इति उच्यते विधि कहा को कहते बिले डेफिनेशन ये लिखाई देख विधि बहुत प्रकार डेफिनेशन अच्छी विधि ही है मंत्र व्याख्यान रूप लिखि रख मंत्र मन रख मंत्र व्याख्यान रूप मंत्र व्याख्यान रूप ब्राह्मणगत ब्राह्मण वाक्यगत कर ब्राह्मण वाक्यगत शब्द विधि शब्द इति विधि शब्द क्या कह विधि वाक्य पढ़ा जाइ शब्द विधि शब्द हो कौन ना विधि शब्द इति फर्स्ट ईयर पिला लिखीदी टी लेट कर क्लास नेबी तुम एटा सारिक ना ने फर्स्ट ईयर पिला चैप्टर ने कही हाँ देख सेठी से कहते सच एवं आमना आयते जथा वाक्य भी गोटे ब्राह्मण वाक्य से पढ़ुंट विधि वाक्य सतम हिमाह सतम वर्षाणी जीव्यास्म इति एव एतत् आह शतपथ ब्राह्मण लाइन इति सतम हिमाह एटा गोटे इति एतत् व्याख्याय मंत्रस्य प्रतीकम सतम हिमाह एटा मंत्र प्रतीक मंत्र रे एटा ए खंड तो पढ़ा है जे सतम हिमाह अवशिष्टम तो तस्य तात्पर्य व्याख्यान सतम हिमाह कहिबार तात्पर्य जथा जीवेम शरदा सतम श्रृणुयाम शरदा सतम से जो मंत्र पढ़ा है पिले सेमती जीवेम शरदम ये कहीकि आग को ब्राह्मण वाक्य कह जा कौटी पढ़ा हाब एमती भी वाक्य अच्छी ना मानि नुहे से मंत्रांश से मना करागला बोले अन्यत्र मना करा जाए प्रसंग अवसर से निर्दिष्ट जगह मना करा जाए जे आग्नेय शब्द द्वारा निर्दिष्ट हो अग्निंकर मंत्र किंतु एठी सतम हिमाह एटा मंत्रांश आगको जहाँ कहुच से मंत्र प्रयोग कौ विधान से करुचे सतम वर्षाणी जीव्याश्म है तो आम 100 वर्ष बंचीबा इति एव एतत् आह तेणु ये कथा एटी कहुची एटा ब्राह्मण वाक्य है सतम हिमाह मंत्रांश सतम वर्षाणी जीव्यास इति एव एतत् आह एटा होची ब्राह्मण वाक्य अवशिष्टम तो तस्य तात्पर्य व्याख्यान नाम मंत्र सतम हिमाह इति मंत्रस्य व्याख्यानम मंत्रस्य अविवक्षित अर्थत्वे तु यदि मंत्रटा अविवक्षित होता अविवक्षित मानने तार मानने मंत्र किसी कौन पर उद्दिष्ट नुहे अविवक्षित विवक्षा मानने वक्तुम इच्छा मंत्र जदि किसी कहवाक चाहूनी कहवाक चाहब केतबाला मंत्रटा कहवाक चाहूनी मानने अर्थ प्रकाश करूनी केतबाला करनी जितेबाला निरर्थक हम कि मंत्रर विवक्षा थवर तो ब्राह्मण ताक बुझे आ मंत्रटा अर्थ नथिले ब्राह्मण कहीं बुझे था एड बड़ ग्रंथ ब्राह्मण साहित्य एत विराट ब्राह्मण साहित्य कहीं चुक्ति मैंने सिद्धांत पक्षी मैंने कर तस्मात् विवक्षितार्थाः मन्त्राः प्रयोगकाले स्वार्थ प्रकाशनाय एव उच्चारयितव्याः तेणु एथिपाय मन्त्रमानंकर से कहुचन्ति विवक्षित अर्थयुक्त मन्त्र माने अटन्ति निजर अर्थ प्रकाशन करिबा पाइका एव मन्त्र माने उच्चारण योग्य अटन्ति उच्चारण करुच माने मन्त्र अर्थ प्रकाश करिबो एई कथा को सेठे कहुचन्ति तत्र संग्रह संग्रह श्लोको एठी संग्रह श्लोक कहा जायछि संग्रह श्लोक आज एत पर्यंत आम जहाँ जहाँ पढ़े पिले गोटे संक्षेप गोटे श्लोक आकार बुझीपारा ना लास्ट मंत्र मैंने तार विवक्षित अर्थयुक्त अटंती विधि शब्द विधि विधि मंत्र कहुची मंत्र मंत्र अंश को जब विधि प्रयोग करागला विधि जदि अर्थ अच्छी मंत्र केमती अर्थ ना मंत्र को ब्राह्मण बुझौचे मंत्र अर्थ नी से क्या बुझाता अर्थ अच्छी बोले तो सी बुझौच ब्राह्मण हला ए होची ए लास्ट पॉइंट रो सार समस्तंकर बोधगम्य हला समस्त बुझिला पिले माने अरे शेष पॉइंट समस्त बुझिला अर्चना अर्चना आज्ञा मैम
हाँ बुझिला वर्षा विस्मिता आज्ञा अमिषा मैम, ठीक आज्ञा आमे मैम, एते पर्यंत जो 14टा मंत्रर सार्थकता मंत्रस्य सार्थकता इति यत् अस्माभिः इदानीं यावत् पठिता तस्य संग्रहः सारः एकस्मिन् एव श्लोके निबद्धा वर्तते यथा मन्त्रा उरुप्रथस्व इति किम् अदृष्टैकहेतवः जागेषु उत पुरुडाशप्रथनात् प्रथनादेः च भाषकाः ब्राह्मणेनापि तदभानान् मन्त्राः पुण्यैकहेतवः न तदभानस्य दृष्टत्वात् दृष्टं वरम् अदृष्टतः हला बुझेला। तो एभली भावरे सेठे कहुचंती जे असार कथा मंत्रा उरुप्रथस्व मंत्र मन पकाओ पूर्व पक्ष समाधान करिचंती ब्राह्मण वाक्य कहीं आवश्यक है तुम मंत्र जी सामर्थ्य अच्छी हाँ से कहते से निजे निजर अर्थ को निजे प्रथन करूनी अन्य द्वारा प्रथित करूँ ये प्रईस मंत्र एमती कहीकि से बुझे मन पकाओ मंत्रा उरुप्रथस्व किम अदृष्टे एक हेतव मैंने यही मंत्र मैंने सब कौन केवल अदृष्ट फल योग्य अदृष्ट फल अदृष्ट हेतु का बा अदृष्ट कारण केवल जागेषु उत पुरुडाश प्रथनादेह च यज्ञ अथवा पुरुडाश प्रथन पुरुडाश प्रथन को बिछेबारे देहे च भाषका यज्ञ केवल पुरुडाश को बिछेबारे मंत्र मानकर अर्थ अच्छी अथवा माने एमानकर केवल अदृष्ट फल अच्छी ना केवल यज्ञ पुरुडाश को बिछे विस्तारित करिवारे मानकर अर्थ अच्छी एटा होची प्रश्न। ब्राह्मणेनापि तद्भानात् ब्राह्मण ग्रंथ माने ये मंत्र मानकर अर्थ को भान माने प्रकाश कहले भान भान हवा आभान भान भान ब्राह्मणेनापि तद्भानात् मंत्राः पुण्यैक हेतवः न हला ब्राह्मण ग्रंथ मानकर जदि मंत्र मानको कहा जाउछि ताहाले पुणि मंत्र मानकर कोन सार्थकता रहिछि हाँ कोन पुण्य हव से माने पुण्यैक हेतवः केवल केवल मंत्राः पुण्यैक हेतवः जदर्थं मंत्राणां व्याख्य ब्राह्मणेषु क्रियते स्वयं मंत्राः अर्थ प्रकाशकः न भवन्ति एठी गोटे प्रश्न एठी होछि हला जेंति आमे तुमे पढ़ीला ना जैमिनी रे विषय कले तापर संशय करुछन्ति तार समाधान को खंडे कहिबे सेइ भली आइडिया एरे कहा हिछि ना सेइ से निश्चित देख जैमिनी न्याय रे ही कहा हिछि एटा अच्छी जैमिनी न्याय रे 1, 2, 4 आम तो 2 पढ़ी ना आम प्रथम अध्याय प्रथम अधिकरण पढ़ले द्वितीय अधिकरण रे अच्छी बिले हला विषय हूँ मंत्राह देख विषय संशय मंत्राह उरुप्रथस्व यदि यार मुझे अन्वय करी एटा ये प्रकार हम लिखि रख उरुप्रथस्व इति मंत्राह लिखि रख से भाया जैमिनी न्याय माला जमी पढ़ीचे आई भाया उरुप्रथस्व इति मंत्राह किम अदृष्टेक हेतवः किम अदृष्टेक हेतवः उत किम अदृष्टेक हेतवः उत जागेषु पुरुडास प्रथना देहे च जागेषु जागेषु हर्षोकार सेठी उत मिसीचे बोले दीर्घ होइछि जागेषु पुरुडास प्रथना देहे च भाषकः इति संशयः पुरुडास प्रथना देहे च भाषकः इति संशयः बुझिला पूर्व पक्ष कहिबे हला लेखि रख तापरे लेखिबा ब्राह्मणेन अपि ब्राह्मणेन अपि तत् ब्रैकेट रे मंत्रः भानात् भानात मंत्रः पुण्यैक हेतवः मंत्रः पुण्यैक हेतवः इति पूर्वपक्षः पुण्यैक हेतवः इति पूर्वपक्षः पूर्णच्छेद न तद्भानस्य दृष्टत्वात् तद्भानस्य दृष्टत्वात्
अदृष्टतः तद्भानस्य दृष्टत्वात् अदृष्टतः दृष्टं वरम् अदृष्टतः दृष्टं वरम् बुझीगला एटी से कहते जो उरु प्रथस प्रभृति मंत्र मान कौन केवल अदृष्ट फल उद्दिष्ट यहाँ हूँ पूर्वपक्ष जेहतु पूर्वपक्ष से आगे पचराई संशय ना यज्ञ पुरुडास प्रथन प्रभृति मंत्र मानकर अर्थर अवभाषक मान अर्थर बोधक यहाँ हूँ संशय पूर्वपक्ष मान कहले ना ब्राह्मण से पुरुडास प्रथस्वर पुरुडा उरु प्रथस्व मंत्र ब्राह्मण रे तार अर्थ कहा जाने मंत्र पढ़ा खाली ते ब्राह्मण रे कहा पुणी मंत्र अर्थ कौ आसला तेणु ये मंत्र पाठ करवा खाली उच्चारणगत पाठ कले जमीका बोझ न बोझ पढ़ गीता भाई केवल मैंने अदृष्ट फल पुण्य फलदायी केवल आउ तार किसी दृष्ट प्रयोजन प्रयोजन किसी ना ना सिद्धांत पक्ष मैंने मना कर ना तुम्हें जहाँ कौच से ठीक नुहे तद भान से दृष्टत्वात् मंत्रर अर्थर भान वा प्रकाश वा बोध हो तेणु दृष्ट फल अदृष्ट अपेक्षा दृष्ट फल श्रेष्ठ तो मैंने आमको गोटे अर्थ बुझा पड़ू आम से अर्थ को बुझिकी आम ज्ञान प्राप्त हवाटा आम प्रत्यक्ष फल हवा प्रत्यक्ष फलटा आमपाई श्रेयस्कर आम अदृष्ट फल को कहीं अपेक्षा करवा जो मत प्रत्यक्ष फल मिलूँ मुझे कहीं अदृष्ट को अपेक्षा करी बुझीगले यह हूँ तुम सिद्धांत पक्ष ननु तु मंत्र भागस्य ब्राह्मण ननु अस्तु शेषे मानिगले मैंने पूर्व पक्ष मैंने ननु अस्तु मंत्र भागस्य प्रमाण हो ताले तुम्हारे मंत्र भाग प्रमाण रहू किंतु ब्राह्मण भागस्य तुम्हें दृश्यते ब्राह्मण भाग तुम्हारे प्रमाण ना का पड़ा बुझी पार बोले बुझुचे ना बुझुन एक समाधान करके जैमिनी न्याय माला संक्षेप गोटे श्लोक जैमिनी न्याय न्याय माला कहुई आम सूत्र पढ़ी पढ़ी आसिले है तेना सूत्र कथा भी से बुझी थे कि आम सूत्र उदाहरण नहीं कि न्याय माला रे आको सामने कौन कले कंक्लूजन तार निष्कर्ष देखिले फर्स्ट ईयर पिला अपेक्षा करेंगे भी पाठ सरिया दरकार पिले